मेरे मन में विचारों की टोली उमड़ पड़ी है। पता नहीं क्यों बार बार अपने वजूद के बारे में सोचने पर मजबूर कर रही है। जब मजबूर हुई तो हैरान हो गई मैं कि इंसान होकर अपने ही जैसे इंसान इंसानियत और अधिकारों को क्या समझ पाई मैं। अधिकारों को छीनना आसान है पर उन्हें बनाए रखना बहुत मुश्किल। अधिकारों को मांगना आसान है पर उनके लिए लड़ना बहुत मुश्किल। तू मैं की लड़ाई तो बहुत है, अपने हक की दौड़ भी बहुत जबरदस्त है। जबरदस्ती ही तू तो मैं में से कुछ नहीं होगा, बल्कि हम बनकर इंसानों का विकास होगा। तो आइए चलते हैं अपने कार्यक्रम के शुभारंभ की ओर, जो इसी से जुड़ी कुछ प्रस्तुतियों पर रोशनी डालेगा। माता पिता से सीखा हमने कि कैसे करें दूसरों संग व्यवहार। शिक्षक ने सिखाया हमें कि करते रहना सभी का आदर सत्कार। मगर जिसने हमें हमारे अस्तित्व की सही पहचान कराई, इंसानियत व कर्तव्य की बात है बताई, वह है हमारे मानव अधिकार, वह है हमारे मानव अधिकार। अ ब्लिसफुल मॉर्निंग रिस्पेक्टेड चेयरमैन सर, लेट श्री डीसी लगन सर, डायरेक्टर सर श्री बीबी गुप्ता, हेड मिसेस मैम श्रीमती कविता मेहरोत्रा, हेड कोऑर्डिनेटर मैम मिसेस नेहा गुप्ता, कोऑर्डिनेटर्स, टीचर्स एंड ऑल द स्पेक्टेटर्स। आई एम शिखा मिश्रा अलॉन्ग विद माय को-पार्टनर हर्षिता फ्रॉम क्लास 9th फील्स प्रिविलेज्ड टू हैव दिस अपॉर्चुनिटी टू कंडक्ट दिस स्पेशल असेंबली व्हिच इज प्रेजेंटेड बाय इमेंसली टैलेंटेड स्टूडेंट्स ऑफ 9th ब्लॉक। हियर वी प्रेजेंट टू यू अ शॉर्ट डॉक्यूमेंट्री प्रोग्राम थ्रोइंग सम लाइट्स ऑन आवर राइट्स, ह्यूमन राइट्स। I was roaming around my school corridor when I suddenly took a glance at the notice board. There it was written, what are the basic human rights of ours? And I was thinking, what are really these rights? But then my friend was like, bro, you don't know about these basic human rights. And I was like, oh god. But here comes the lecture. Human rights in India are complex and often require the participation of people, especially those with large population. And by large, I mean, really large. Even after as a status as a sovereign democracy, the country still struggles with implementation of its rights and corruption. Now let's learn about some of the basic human rights implemented in India. First, all human beings are free and equal, no matter what they do, where they live, how much they earn, or whatsoever. Second, no discrimination. Everybody is qualified for every one of the privileges and opportunities, without differentiation of any kind, like race, sex, language, religion, politics, or other systems, public or social beginning, property, or even birth. Third, no slavery. Nobody will be held in subjection, and the slave exchange will be disallowed. You should be grateful this is a right, or you could be sweeping someone's floor right now. Fourth, no unfair detainment. Nobody will be exposed to self-assertive capture, confinement, or exile. Fifth, right to nationality. Nobody will be self-assertively denied of his identity, nor denied the option to change his ethnicity. Sixth, right to assemble. Everybody has the privilege to host gatherings and assemble. No one might be constrained to have a place with an affiliation which is peaceful. But just don't gather for useless parties or... Seventh, right to rest and holiday. Everybody has the privilege to rest and relax, including sensible limit of working hours and intermittent occasions with pay. मानव अधिकारों की जानकारी से परिपूर्ण इस डॉक्यूमेंट्री की शिक्षा परत प्रस्तुति के लिए आपका धन्यवाद। Pluto once said, "Music gives soul to the universe, wings to the mind, flight to the imagination, and life to everything." So hereby we present a sonorous voice of our 9th block. Sarthak Sehsandhu is right here with his mesmerizing voice for all of us.
काम हो अच्छे हमारे और नीयत साफ हो। काम हो अच्छे हमारे और नीयत साफ हो। है वही इंसान जहाँ इंसानियत का वास हो। है वही इंसान जहाँ इंसानियत का वास हो। काम हो अच्छे हमारे और नीयत साफ हो। है वही इंसान जहाँ इंसानियत का वास हो। है वही इंसान जहाँ इंसानियत का वास हो। दूसरों के दर्द में जो ढूंढे अपने दर्द को, रब भी देता है दुआएं ऐसे उस हमदर्द को। दूसरों के दर्द में जो ढूंढे अपने दर्द को, रब भी देता है दुआएं ऐसे उस हमदर्द को। बाट ले सुख दुख को जिसके दिल में ऐसी प्यास हो। है वही इंसान जहाँ इंसानियत का वास हो। है वही इंसान जहाँ इंसानियत का वास हो। जिंदगी में गलतियाँ होती ही आई हैं सभी से। काम जो करता है गलती होती भी तो है उसी से। जिंदगी में गलतियाँ होती ही आई हैं सभी से। काम जो करता है गलती होती भी तो है उसी से। अपनी गलती जो सुधारे दूसरों की माफ हो। है वही इंसान जहाँ इंसानियत का वास हो। है वही इंसान जहाँ इंसानियत का वास हो। प्यार देकर प्यार पाना कर्म है इंसान का। मानव है तो मानवता ही धर्म है इंसान का। प्यार देकर प्यार पाना कर्म है इंसान का। मानव है तो मानवता ही धर्म है इंसान का। भेदभाव का ना हो ठिकाना, प्रेम का निवास हो। है वही इंसान जहाँ इंसानियत का वास हो। है वही इंसान जहाँ इंसानियत का वास हो। काम हो अच्छे हमारे
साफ हो, है वही इंसान जहाँ इंसानियत का वास हो, है वही इंसान जहाँ इंसानियत का वास हो। किसी भी इंसान की जिंदगी, आजादी, बराबरी और सम्मान का अधिकार है मानव अधिकार। मानव अधिकारों ने हमें बहुत कुछ है दिया, इन्होंने ही हमारे अधूरे जीवन को पूरा भी किया। तो आइए अब एक नुक्कड़ नाटक के माध्यम से देखें कि मानव अधिकारों ने हमें क्या क्या दिया है जिनसे हमारा जीवन परिवर्तित हुआ। इस दुनिया और इंसानों का भी अजब मेल है। इंसान और उसकी इंसानियत का एक अलग खेल है। कहते हैं इंसान में इंसानियत का वास होता है, परंतु जो इंसान को असली इंसान बनाए ऐसी इंसानियत पर हमें नाज होता है। नाज होता है, नाज होता है। दुनिया ऐसी होनी चाहिए जहाँ एक इंसान को दूसरे इंसान से कोई भय ना हो, समस्या चाहे कोई भी आए उसका हल अवश्य तय हो। तो आइए आज हम आप सभी के समक्ष इसी इंसानियत का असली कर्तव्य समझाते हुए एक नुक्कड़ नाटक प्रस्तुत करते हैं, जिसका शीर्षक है जागरूक होता हमारा समाज। आज देखो कैसे आई नाटक वाली टोली, सुनो सुनो भाई सुनो सुनो भाई सुनो हमारी बोली, हाँ सुनो हमारी बोली। नाटक हमने सीखा है, नाटक हम दिखाएंगे, तुम्हारी टोली को खोल कर हम जाएंगे, खोल कर हम जाएंगे। मिला है हमें बोलने का अधिकार, इधर उधर आजादी से घूमने का अधिकार, एक दूसरे से आपसी भाईचारा रखने का अधिकार, समानता का अधिकार, अपनी बात दूसरों को समझाने का अधिकार। समझे भैया या समझाए तुमको बारंबार बारंबार बारंबार। अरे राजू तुझे पता है पड़ोस वाले शाम काका के दोनों बालक खूब तरक्की कर रहे हैं। अच्छा भैया वो कैसे? अरे उनके बेटवा ने तो 10वीं की परीक्षा पास कर ली है और बेटी तो 12वीं कक्षा में अव्वल आई है। अव्वल अव्वल। और तो और मैंने ये भी सुना है कि उनके बेटी ने सेना भर्ती होने खातिर फार्म भी भरा है। फार्म? क्या फार्म? अरे राजू पर ये सब हुआ कैसे? वो तो ठहरा गरीब, उको अपन बच्चन को पढ़ाई लिखाई खातिर पैसा कहाँ से आया? कहाँ से आया? कहाँ से आया? हाँ हाँ उकरे बच्चे को इतना अच्छा पढ़न खातिर मौका कैसे मिला? कैसे मिला? कैसे मिला? अरे हमरी कुछ दिन पहले श्याम काका से बात हुई रही, वो हमका बता रहे कि विद्यालय में हमारे बच्चों के खातिर मुफ्त शिक्षा का प्रावधान है। सरकार ने हमें कुछ ऐसे अधिकार दिए हैं जिनसे हम भी आगे बढ़ पाए। अधिकार? कैसे अधिकार? कैसे अधिकार? कैसे अधिकार? समानता का अधिकार, समान रूप से शिक्षा का अधिकार, लाडली योजना जैसी योजना संबंधी अधिकार, सभी के साथ आगे बढ़ने का अधिकार, संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार। अरे भैया पर वो क्या होता है? यही तो हमें समझना है। इन अधिकारों का प्रयोग कर हम अपनी भाषा में ही बिना झिझक अपनी पढ़ाई पूरी कर सकते हैं। साथ ही अगर किसी ने इसका पूरा विरोध किया तो इन अधिकारों का प्रयोग से हम उनका विरोध कर सकते हैं। विरोध कर सकते हैं, विरोध कर सकते हैं। वाह वाह हमारे अधिकार, बेटा हो या बेटी सभी को मिला समान स्तर अपार, और हो गया सभी की कामयाबी का पथ तैयार। तैयार पथ तैयार। सरकार ने किए कई वादे बारंबार निभाया उनको और किए हमारे सपने साकार, यह सब हुआ हमारे अधिकारों के प्रयोग से कई बार। चलिए देखें इनके कार्यों की श्रेणी फिर से एक बार और गर्व से कहें, हमारे अधिकारों की, हमारे अधिकारों की, हित की सरकार, हित की सरकार। अरे राम बाबू इस बार कौन सी सरकार, किसे वोट करेंगे आप इस बार, क्या सही इस्तेमाल करेंगे आप अपने वोट का अधिकार? देखते हैं किसे वोट देने जाएंगे, जाएंगे भी आज छुट्टी मनाएंगे। क्या छुट्टी? ये क्या कह रहे हो राम बाबू, ये तो हमारा ही कर्तव्य है कि अपने अधिकारों का सही प्रयोग करें, किसे हमारा देश चलाना चाहिए इस बारे में भी सोचें। हाँ भाई हाँ राम बाबू, जरा सोचिए हमारे गांव का इतना विकास, राशन बिजली पानी का 24 घंटे प्रबंध, यह सब हमारे एक सही वोट का ही तो नतीजा है। बिल्कुल राम बाबू, यह सब सुविधा हमारे सही वोट डालकर आई सरकार की ही तो देन है। हमारे मतदान देने का अधिकार ही हमारे देश को उजागर करता है, जबकि बाकी अधिकार जैसे समानता, धर्म,
जाति, लिंग, रंग रूप, वेशभूषा के आधार पर भेदभाव न करना, सभी को समान शिक्षा, शोषण के विरुद्ध अधिकार आदि, ये सब तो मानव को संसार में जागरूक बने रहने व जीने का सही मतलब सिखाते हैं। हाँ हाँ, आप सही कह रहे हो, हमारे अधिकारों ने तो हमें बहुत कुछ दिया है। सरकार का उचित चुनाव करके ही हम अपने देश का नाम रोशन कर सकते हैं, अपने गांव को भी शहर जितना विकसित कर सकते हैं। माँ की कोख से ही जो मिले वो है मानव अधिकार। न रंग है न रूप, न है इसका कोई आकार। जो बोलना है बोलो, जहाँ जाना है जाओ और जो मर्जी धर्म अपनाओ। ऐसे ही अपनी जिंदगी को रंगा रंग बनाओ। इतना ही नहीं, मानवता के नाते हमें भी निभाने होते हैं कुछ किरदार। माँ की कोख से ही जो मिले वही है मानव अधिकार, वही है मानव अधिकार। मानव अधिकार का सही मायना हमें समझाना है, शांति में प्रसन्नता के साथ यह दिवस मनाना है, यह दिवस मनाना है, यह दिवस मनाना है। वाओ, व्हाट एन अमेजिंग परफॉर्मेंस। थैंक यू स्टूडेंट्स फॉर प्रेजेंटिंग सच एन वंडरफुल एनएक्टमेंट। विचारों की अभिव्यक्ति का हक हम सभी के पास है, नृत्य भी विचारों को अभिव्यक्त करने का एक सर्वोत्कृष्ट माध्यम है। यह केवल एक कला नहीं बल्कि अपने मन में छिपे भावों को स्वतंत्र रूप से प्रस्तुत करने का हुनर है। तो अपने इन्हीं हक के लिए जागरूक हुए लोगों की प्रशंसा करते हुए आप सभी के समक्ष एक नृत्य प्रस्तुत है। हो ना तीर ना तलवार से, ना गोलियों की बौछार से, ना तीर ना तलवार से, ना गोलियों की बौछार से, हम भी भारत के हैं सपूत, सुनो बात हमारी प्यार से। हर जात धर्म को कुदरत का एक सा हवा और पानी, फिर क्यों इंसान ही फितरत में लेकर जीता बेमानी। हमें हक चाहिए हक अपना, हमें हक चाहिए हक से, हमें हक चाहिए हक अपना, हमें हक चाहिए हक से। है हिम्मत इतनी सदियों से दुश्मन को मार भगाए हैं, हम हारे हैं तो वही जहां अपनों से धोखा खाए हैं। है हिम्मत इतनी सदियों से दुश्मन को मार भगाए हैं, हम हारे हैं तो वही जहां अपनों से धोखा खाए हैं। ये जंग भी है फरियाद भी है बनी मजबूरी जी हार, है घुट घुट जीना नहीं जीना अपनों में इसके बाद। हुनरवान इन नौजवानों के हाथों को काटने वालों, अब संभल भी जाओ बहुत हो गया देश को बांटने वालों। हमें हक चाहिए हक अपना, हमें हक चाहिए हक से, हमें हक चाहिए हक अपना, हमें हक चाहिए हक से, हमें हक चाहिए हक अपना, हमें हक चाहिए हक से। Indeed, it was a really amusing performance by the students. Now, on behalf of all Bal Bhavanites, I would like to invite the persona, our honorable principal sir, Mr. Vivid Gupta, who not only ignites the knowledge of wisdom in himself, but also pours that into our lives. That encourages us to walk on the path of success. Sir, we would like to culminate our special assembly with your words of wisdom. Sir, please. Greetings to all. I'm elated to know that the students of class 9 are taking a step ahead to promote awareness towards human rights. International Human Rights Day is marked every year on 10th December. On this day in 1948, United Nations General Assembly adopted Universal Declaration of Human Rights. As an educational institution, it is our responsibility to prepare the future citizens in a way where they stand for equity and equality. Our school is advocating Sustainable Development Goals 2030 and has been organizing various awareness drives
campaigns to sensitize all towards same. The objective is very clear. We wish that everyone on this planet is endowed with equal rights to live and flourish with dignity. The incidents from our history are witness to the fact that whenever there is oppression and discrimination, we see a turmoil of events that lead to destruction and devastation. God never created any boundaries. It is the lust and greed for power and money that thirst inequality. And as an awakened citizen, it is our responsibility to ensure that we respect the rights of others and make this world a happier place to live in. I congratulate the students and teachers of Class 9 to have selected such a sensitive issue that needs all of us to join our hands together and bring the change. Best wishes to all of you. Thank you. Thank you, sir. I'm sure we all are going to abide by the rules and norms of a human life and shall stand for human rights for us and for others. Thank you. धूप वही है, रूप वही है, सूरज का स्वरूप वही है, केवल उनका प्रकाश नया है, किरणों का आभास नया है, दिन वही है, रात वही है, इस दुनिया की बात वही है, केवल अपना आभास नया है, जीवन में कुछ खास नया है, केवल अपना कर्म नया है, मानवता का धर्म नया है, मानवता का धर्म नया है, धन्यवाद।